नमस्ते दोस्तों, आज हम एक खास सुझाव लेके आए हैं जो खांसी में बहुत फायदेमंद है। खांसी से परेशान है तो आइए जानते हैं कि कैसे नींबू, काली मिर्च और नमक को मिलाकर इससे लाभ हो सकता है। सबसे पहले हम एक नींबू लेते हैं जो विटामिन सी से भरपूर है और इसका इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जा सकता है। फिर हम काली मिर्ची को कूट कर लेते हैं जो गर्मी पैदा करता है और खांसी को राहत दिलाने में मदद करता है। अंत में हम थोड़ा सा नमक लेते हैं जो गले के दर्द में आराम कर सकता है, खांसी को आराम पहुंचा सकता है। तो ये हमारा तरीका, आप 1 चम्मच मिश्रण को दिन में कई बार ले सकते हैं। यह नुस्खा आपकी खांसी को तेजी से ठीक कर सकता है।